Hello students, welcome to KMPS Educates. So today we are starting with the very first chapter of your supplementary textbook, A Pact with the Sun, and the chapter is A Tale of Two Birds. So once there lived a mother bird in a forest. Her two newborn babies also lived with her in their nest in a tall tree. एक बार को एक मदर बर्ड और उसके साथ में अपने दो न्यूबॉर्न बेबीज के साथ एक नेस्ट में रहते थे जो कि एक बहुत लंबे पेड़ के ऊपर उन्होंने अपना नेस्ट बना रखा था और वहीं पे वो तीनों रहते थे. One day there was thunder, lightning and rain. The stormy wind blew down the tall tree. एक बार को बहुत ही ज्यादा स्टॉर्म आया वहां, मतलब बिजली गिरने लग गई, ठंडा बारिश हुई, बहुत ज्यादा तूफान टाइप का आ गया था. तो उस टाइम सारे पेड़ गिर गए थे वहां उस जंगल के ना, ऑलमोस्ट जितने सारे पेड़ थे सब गिर गए थे. तो जिस पेड़ पे ये लोग बर्ड लोग रहते थे तीनों, वो पेड़ भी गिर गया. और अनलकीली द मदर बर्ड वाज किल्ड. द स्ट्रॉन्ग विंड ब्लू अवे द लिटिल बर्ड्स. और उस थंडर लाइटनिंग में जो मदर बर्ड थी वो मर गई. और दो जो छोटे छोटे बर्ड्स थे वो भी हवा उनको अपने साथ उड़ा के ले गई. One of them came down near a cave. A gang of robbers lived there and made his home on a tree. एक उन दोनों छोटे छोटे बर्ड्स में से जो एक बर्ड थी वो एक रॉबर्स की केव के पास आके गिरी और उसने वहीं पे अपने पेड़ पे अपना नेस्ट बना लिया था. और the other bird came down a little distance away. A rishi's ashram was near that place and made his home on a tree. और जो दूसरी बर्ड थी वो एक ऋषि के आश्रम के पास जाके गिरी और फिर उसने वहीं एक पेड़ पे अपना नेस्ट बना लिया था. Thus the two birds were separated. After some time, the baby birds became big. और ऐसे वो दोनों birds separate हो गए, दोनों जो brother birds थे, दोनों separate हो गए और थोड़े टाइम के बाद दोनों birds बड़े हो गए. One day the king came there. He was following a deer. He was very tired. He got off his horse. The king sat under a tree to take rest. Just then the king heard a big brown bird's voice. एक बार उस जंगल में किंग आया. वो एक डियर को हंट कर रहा था. लाइक यू कैन सी इन द पिक्चर. वो डियर के पीछे पीछे डियर को फॉलो करते हुए आया और वो ऐसी मतलब थक गया फॉलो करते करते डियर को. वो अपने हॉर्स से नीचे उतरा और एक ट्री के नीचे बैठ गया. और जैसे ही वो बैठा वहां पे उसने एक ट्री के ऊपर एक बिग ब्राउन कलर की बर्ड थी, उसने उसकी वॉइस सुनी. It was inviting some robbers to come and snatch the king's jewels and horse. The king got afraid. He got on his horse and rode away. और जो बिग बर्ड थी उस पेड़ के ऊपर वो कुछ जो रॉबर्स जो चोर थे वहां पे जो केव में रहते थे उनको बुला रही थी अपनी वॉइस से कि जल्दी जल्दी इधर आओ, इस किंग के सारी जो ज्वेलरी पहनी थी उसने, उसका हॉर्स सब है वो चुरा लो, छीन लो उससे. और किंग को जैसी वो आवाज सुनाई दी किंग डर गया और फटाफट उठा और अपने हॉर्स में बैठ के भाग गया वहां से. Soon the king reached the rishi's ashram. He sat down in the shade of a tree there. He heard a big brown bird asking the king to take rest inside the ashram. और जैसे ही वहां से भागा किंग रॉबर्ट्स की केव के पास से, वैसे ही भागते भागते वो ऋषि के आश्रम के पास पहुंच गया और वहां पे एक ट्री के नीचे बैठ गया. और सेम उस ट्री के ऊपर उसने सेम बर्ड देखी जो उसने रॉबर्ट्स की केव के पास देखी थी. बिग ब्राउन कलर की बर्ड देखी. पर वो बर्ड बहुत ही पोलाइटली उसको रेस्ट करने के लिए बोल रही थी कि आप चलो आश्रम में रेस्ट कर लो. द किंग वॉज अमेज्ड. ही सेड, दिस वन लुक्स लाइक द अदर बर्ड आउटसाइड द केव. और किंग एकदम शॉक हो गया, मतलब अमेज्ड हो गया कि ये तो बर्ड बिल्कुल वैसी है जैसे मैंने केव में देखी थी. क्या ये दोनों बर्ड सेम है? तो जो बर्ड वहां पे थी ऋषि के आश्रम वाले ट्री पे, उन्होंने बोला, द बर्ड टोल्ड द किंग दैट हिज ब्रदर हैड मेड फ्रेंड्स विद रॉबर्स. ही टॉक्ड लाइक रॉबर्स. फिर किंग ने बोला कि जो उसकी ब्रदर है, वो जो बर्ड है जो वहां रॉबर्ट्स की केव में है, वो इस वाली बर्ड की ब्रदर है. बट उसने रॉबर्ट्स को फ्रेंड बना लिया इसलिए वो रॉबर्ट्स की तरह हो गई है, उनकी तरह बुरी बन गई है. The rishi returned soon after. He invited the king to share his food. जैसे ऋषि जल्दी मतलब अपने आश्रम में आए, उन्होंने किंग को इनवाइट किया खाना खाने के लिए. The king told the rishi about the different behavior of the two birds. King ने ऋषि को बताया कि इन दोनों birds का behavior बहुत ही different है. हालांकि दोनों same है, दोनों same mother के child है, but their behavior are very different. The rishi told him that it was the result of their company.
सो द ऋषि, जो ऋषि थे, उन्होंने बताया कि इन दोनों बर्ड्स का बिहेवियर इसलिए बहुत अलग है क्योंकि इन दोनों बर्ड्स की कंपनी बहुत डिफरेंट है। लाइक हम लोग कहते हैं ना, हम जैसे लोगों के साथ रहते हैं हम वैसे ही बन जाते हैं। तो सेम हैपेंड विद द टू बेबी बर्ड्स। once lived One lived with the robbers in the cave and other lived with the rishi. So they both are having the different behaviors. So it is better to be alone than in bad company. So the moral of the story is, हमें मतलब ऐसे लोगों के साथ रहना चाहिए जो अच्छे हो, जो हमारी वैल्यूज को मेंटेन करके रखें और हमें बेटरमेंट में हेल्प करे लाइफ की, ना कि ऐसे लोगों के साथ जिनके साथ जाके हम अपनी भी वैल्यूज भूल जाए और उनके साथ जाके हम भी खराब हो जाए। इसलिए कहते हैं कि बैड लोगों की कंपनी में रहने से अच्छा है आप अकेले रह लो। सो ऑलवेज चूज अ गुड कंपनी, चूज योर फ्रेंड्स वाइजली। uh, that is the moral of the story. And thank you. We'll meet in the next chapter. Do attempt the quiz for this chapter. Thank you.